वेलकम है बच्चों आपका। ये देखो कितने प्यारे प्यारे टॉयस, काऊ, घोड़ा, ट्रेन। वाह बच्चों, बहुत अच्छी वीडियो है। वीडियो में मज़ा आने वाला है। आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करना और जाना नहीं। अभी आपको इस सड़क से उस गड्ढे पे हम आपको गाड़ी चला के दिखाएंगे बच्चों, तो ठीक है। आप लोग कहीं जाना मत। वो देखो बेबी की मम्मी, बेबी के बच्चे और मिल्क रखा हुआ है, ट्रेन है, एनिमल्स भी है बच्चों। आपको अब हम दिखाना चालू करते हैं। ये है बच्चों स्पीड कार, बहुत अच्छी कार है। अभी इसमें दिखाता हूँ आपको। लाइट भी जलेगी। ये देखो, ये तो लाइट जल रही है। वाह, चाबी भरने से लाइट जल रही है। वाह बच्चों, वीडियो को पूरा देखना, आप लोग जाना मत। बहुत मज़ा आने वाला है वीडियो में। ये देखो बूम करके गई। वाह, बहुत मज़ा आया। वाह, ये देखो ये काऊ आ गई। काऊ तो बहुत अच्छी है। काऊ को चला के देखते हैं। वाह, ये तो काऊ चल भी रही है। वाह, काऊ बहुत अच्छे से चल रही है। ओ नो, ये तो काऊ गिर के कैसा खड़ी हो गई। वाह, वेरी नाइस। तो बहुत अच्छा लगा मुझे। ये देखो ये आ गया घोड़ा, बहुत अच्छा है। इसको भी आपको हम चला के दिखाते हैं। ये देखना अभी कैसा मस्त चलेगा। ये चालू किए, ये देखो, ये देखो। वाह वाह चो, वाह वाह चो। वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को ऐसी वीडियो देखने के लिए बच्चों। ये देखो ये तो गिर गया। ये देखो बच्चों, ये है जेसीबी, मिट्टी खुदाई करने वाली जेसीबी है। बहुत ही प्यारी जेसीबी है। इसको अपने चला के देखते हैं। बूम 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 बूम, ये गई, ये गई। वाह वाह बच्चों, बहुत मज़ा आ रहा है। ये देखो बच्चों, ये है ट्रैक्टर, बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है। इसको अपने छोड़ते हैं यहाँ से। वाह, ये तो काऊ को टक्कर कर दिया इसने, काऊ को गिरा दिया। वाह, बहुत अच्छा ट्रैक्टर था। और ये है जेसीबी, जेसीबी ये भी मिट्टी खुदाई करने वाली बड़ी जेसीबी। वाह, ये भी चली आई, ये भी गड्ढे में आके गिरी। वाह बच्चों, बहुत ही अच्छी वीडियो है। ये है एक लोडेड ट्रक, लोडेड ट्रक, बहुत ही प्यारा लोडेड ट्रक है। इसको भी अपने छोड़ते हैं सड़क पर से, देखते हैं ये जाता है। हाँ, ये गया। वाह, ये तो चला गया। वाह बच्चों, ये देखो बच्चों कितना अच्छा टॉयस है, ट्रेन। वाह वाह, ये तो पीछे ईंट निकल रही है। बहुत अच्छा लग रहा है मुझको तो वीडियो में। वीडियो को आप लोग लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और आप लोग वीडियो को पूरा देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। ये ट्रेन नीचे गिर पाएगी, देखते हैं बच्चों। नहीं गिर पाएगी। ये देखो बच्चों, ये अपने एनिमल्स को पीछे लोडर ट्रक पे लोड किए हैं। अभी ट्रेन की मदद से अपने खिंचाई करके इसको ले जाएंगे। इसको अपने जंगल में छोड़ के आएंगे। जंगल में छोड़ने चल रहे हैं। ट्रेन खींच रही है। ट्रेन को क्या थोड़ा ज़्यादा ताकत लगानी पड़ रही है, इसके लिए दिक्कत हो रही है। चलो ट्रेन, तुम सीधा लेके जाओ। चलो चलो चलो, जल्दी चलो चलो। ठीक है बच्चों, वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में बच्चों। बाय बच्चों, बाय।